तो आई होप फ्रेंड्स आपको साउंड क्वालिटी काफ़ी पसंद आई होगी स्पीकर की। दोस्तों इससे भी अच्छा साउंड क्वालिटी का स्पीकर आप घर पर बना सकते हो, तो मैं आपको बताऊंगा। और फ्रेंड्स अगर आप समझते हो कि समझ रही तो हलवा है, ऐसा नहीं, बिल्कुल भी नहीं फ्रेंड्स। स्पीकर की कॉइल को एडजस्ट करना ही बहुत बड़ी बात है और अच्छी क्वालिटी का स्पीकर बनाना ही बहुत बड़ी बात है। तो चलिए सबसे पहले आपको कोई भी ट्रांसफॉर्म ले लेना है। ट्रांसफॉर्म चाहे कॉपर में हो चाहे एल्यूमिनियम में हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों ठीक काम करेंगे। तो मैं इसे यहाँ पर जो इसकी चिप है वो सब निकाल लेता हूँ जो इसको हीट होने से रोक देती है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स की बीच की कॉइल ये हमें निकल के यह मिली है। तो कोई भी आपके पास ट्रांसफार्मर हो, मैंने बताया ना, इसी तरह से आपको निकाल लेना है। और मैं इसको निकाल के यहाँ पर जो इसकी वायर है, मुझे इसका फ्रेंड्स वायर काम में ले लेना है। तो दोस्तों स्पीकर बनाना बहुत आसान है, लेकिन फ्रेंड उसकी सेटिंग, उसकी फिटिंग बिठानी बहुत बड़ी बात होती है। तो इसकी आवाज़ साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ हम नेडमियम मैग्नेट यूज़ करने वाले हैं। तो मैं आपको बताऊंगा क्या कमी है इसके अंदर, तो प्लीज़ वीडियो बने रहिए। और ये A4 शीट का जो पेपर होता है ना, अप्रोक्स 1 इंच की इसकी मैंने चौड़ाई ली है। और मैं यहाँ पर मैग्नेट के ऊपर, क्योंकि मुझे जो कोयल बनानी है, तो फ्रेंड्स मैं कोयल बना रहा हूँ। कोयल अच्छी क्वालिटी बनाने के लिए आप देखते रहिए। और मैं आपको इसमें काफ़ी आप अच्छी तरह जानते हो फ्रेंड्स, मैं काफ़ी सारी नॉलेज भी देता हूँ वीडियो में। तो यहाँ पर मैंने फेविकोल से ये कोई भी जो ग्लू आपके पास हो उस तरीके से इसे चिपका लेना है और एक तरह का कोयल बन गई। अब कोयल ये इतने लूज है फ्रेंड्स कि हमारी जो मैग्नेट है वो ऊपर या नीचे आराम से हो रही है। तो फ्रेंड्स इसके ऊपर एक और कोटिंग हमें चढ़ाई नहीं होगी, उसके लिए मैंने 1 इंच का फिर A4 शीट का पेपर कट कर लिया है। और इस तरह से दोबारा से मैं इसके ऊपर एक कोटिंग और चढ़ाने वाला हूँ। अब दोस्तों काफ़ी इसमें परेशानी आएंगी आपको अगर आप घर पर बनाते हो। तो इस वीडियो से आपको बहुत सारी नॉलेज मिल जाएंगी स्पीकर से रिलेटेड। तो आप देखते रहे, पहले मैंने फेविकोल से कोई भी ग्लू से आप इसे चिपका सकते हो, इस तरीके से आप इसे कोयल बना दीजिए। तो इसके अंदर क्या कमी रहेगी, आप इसे और अच्छी साउंड क्वालिटी कैसे बना सकते हो घर पर, तो वीडियो देखते रहिए, मैं आपको सारी नॉलेज देता रहूँगा। अगर आप चाहो तो सारे पे फेविकोल या कोई ग्लू लगा के इस तरीके से इसका रोल बना सकते हो। और फ्रेंड्स जो मैंने अंदर पहले लगाए थे, जो मैंने पहले इसका एक रोल बनाया था, उसको मैं निकाल दूंगा। तो मेरा मकसद यह है कि जो मैंने मैग्नेट लगाई है वो आराम से मूव कर सके इसके अंदर, और आराम से। पहले क्या था, पहले फिक्स था, अब और थोड़ा लूज हो गया है। अब जो फ्रेंड्स वायर है आपका ट्रांसफार्मर का, जो भी ट्रांसफर करो, मैंने बताया ना एल्यूमिनियम का हो या कॉपर का हो। कॉपर का हो तो बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता है, जल्दी से फ्यूज नहीं होगा, फूकेगा नहीं, ब्लैक नहीं होगा, जलेगी नहीं आपकी कोयल। अगर थोड़ा एल्यूमिनियम का तो फ्रेंड्स वो जल्दी ख़राब हो जाती है, जल्दी जल जाती है कोयल। तो देखिए मैं यहाँ पर बहुत आराम से, मैं यानी कि इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपको। अगर थोड़ा लूज भी कर दोगे ना, थोड़ा टाइट भी कर दोगे, तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली। तो देखिए मैंने यानी काफ़ी से मेहनत आपकी लगने वाली है, कोयल बनाने में सबसे ज़्यादा मेहनत लगी, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर मैं स्टड ग्लू लगाता हूँ जिससे कि भागे नहीं निकल के। आप सोल्यूशन यूज़ मत कीजिएगा, सोल्यूशन यूज़ करोगे तो फ्रेंड्स वो जल सकती है, क्योंकि जो सोल्यूशन हो उसमें आग लग जाती है। स्टड ग्लू जल्दी से आग नहीं पकड़ती, और क्योंकि थोड़ा सा कोयल गर्म हो जाती है चलने के बाद। अगर आप थोड़ा अच्छे से वायर्स में लपेटोगे, अच्छे से वायर्स में करोगे, तो जल्दी से गर्म नहीं होगी। तो अपने हिसाब से जो भी आप एम्पलीफायर यूज़ कर रहे हो उसके हिसाब से कोयल लगाइए। अगर आप हल्की क्वालिटी का एम्पलीफायर यूज़ कर रहे हो तो फ्रेंड्स हल्की कोयल बनाएं। और अगर आपको ज़्यादा बड़ा आपके पास एम्पलीफायर तो उस तरीके से आप कोयल बनाएं, ये जितना बड़ा आप स्पीकर यूज़ कर रहे हो। और ये मैंने 50 mm का PVC पाइप ले लिया, इसे 1 इंच के इसके यहाँ पर मार्किंग कर लिया, यहाँ पर से मैं इसे कट कर लूँगा। अब मेरा फ्रेंड्स का मकसद क्या है बनाने का, आप देखते रहिए। तो जो पीछे के मैग्नेट टाइप का आपने देखा होगा ना, वो मैं इसका लेने वाला हूँ। तो ये एक PVC का पाइप ही था फ्रेंड्स, मैंने इसे मैंने मेल्ट करके गैस पर इसे फ्लैट कर लिया है, और इस तरीके से मैंने इसकी चार्जर टाइप शीट टाइप बना ली है। तो मैं यहाँ पे इसे यूज़ करने वाला हूँ। मैं फिलहाल इसे कटर से कट करके पीछे का जो कवर है उसे मैं इसे बंद कर दूंगा। मेरे बहुत से दोस्त कहेंगे कि समर यार हम पे PVC पाइप नहीं है, हम नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स कार्डबोर्ड का बना लीजिए यार, क्रिएटिविटी अपने अंदर होनी चाहिए बस। आप हर चीज़ का बस कागज़ क्या बना दोगे, तो कागज़ फ्रेंड्स लॉन्ग टर्म नहीं चलता। अब आप मुझसे कहोगे समर आपने मतलब कट कैसे किया टुकड़ा, तो कट करना बहुत ईजी है दोस्तों। मैंने एक मशीन बनाई थी, आपको याद होगा, ये वाली, ये कटर बनाई थी। 5-in-1 मशीन है, 5 काम कर देते हैं आपके ये। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूँ, आप जाकर देख सकते हो, काफ़ी अच्छी वीडियो है। तो आप देख सकते फ्रेंड्स टॉपिक पे चलते हैं। अब हमारा जो कप टाइप का तो बन गया, एक ऊपर से मैंने एक शीट और कट कर ली है। अब ये शीट फ्रेंड्स थोड़ा इसका मेजर तो है नहीं, लेकिन थोड़ी बड़ी ही आपको कट करनी है, अभी आपको पता लग जाएगी। तो ये जो कॉइल है बीच में होल करके मुझे इसके अंदर लानी है। ये तो होल करना काफ़ी ईजी है, आपके घर में कैंची पड़ी होगी, कैंची से आप कर सकते हो। और ये थोड़ा सा पीस ले लिया है। अब मैंने पीस क्यों लिया है तो मैं आपको इसका भी रीज़न बताऊंगा। तो यहाँ पे फिलहाल मैंने डबल साइड टेप ले ली है। आपको इंस्टेंट ग्लू या ग्लू गन से भी इसे चिपका सकते हो। फिलहाल मैंने खाली इसलिए लगा दिया फ्रेंड जिससे रुक जाए और 20 सेंटों में से लगा सकूँ। बाद में इसमें ग्लू गन से भी यहाँ पर ग्लू लगा दूंगा। तो आप चाहे इंस्टेंट ग्लू या कोई सोल्यूशन ले सकते हो। अब ये नेडमियम जो मैग्नेट है फ्रेंड्स, ये मैग्नेट मेरे पास कम है। मेरे पास फिलहाल 4 मैग्नेट हैं और भारत फिलहाल लॉकडाउन पे है, तो मैं सॉरी नहीं ला सका। आप अगर 10 मैग्नेट या 8 मैग्नेट्स में लगा दो तो बहुत अच्छे से, और इसके डबल यानी कि डबल या ट्रिपल साउंड हो जाएंगे, जो कि बहुत अच्छे से आवाज़ इसके साउंड आएंगे। और मैंने बेस और ट्रेवल काफ़ी अच्छी आएगी। तो आप अभी ये 4 मैग्नेट का कमाल है, ठीक है। मैंने जब आपको दिखाया तो देखिए मैंने होल कर दिया है। अब मैं इसे इसके बीच में बिल्कुल मिड में मुझे लगाना है, जिससे कि इसके अंदर कोयल मूव कर सके, यानी कि ऊपर नीचे हो सके जिस टाइम, क्योंकि हमारी वाइब्रेशन आती है मैग्नेट के अंदर। तो मैं इसे चिपका दूंगा फ्रेंड्स। ये आप एक तरह की मैग्नेट जो होती है ना, वो मैग्नेट मैंने यहाँ पर क्रिएट कर ली है।
अभी जो कोयल है इतना बड़ा मुझे होल करना है कि इसके अंदर ही ईजिली मूव कर सके। इतना बड़ा आपको होल रखना है कि फ्रेंड्स ये मूव भी करे ना तो साइड में टकराए नहीं हमारे पाइप से, ठीक है। तो इसे रोकना है अब आपको। तो रोकने के लिए मैं फिल्म शीट यूज़ करने वाला हूँ, जो कि मोटर वाइंडिंग जो शॉप होती है, आप ना जो पुराने मोटर रिपेयर होते हैं कूलर पंखे के, तो वहाँ पर आपको ये बहुत आसानी से फिल्म शीट मिल जाएगी। 5-10 रुपये का लिएगा और इसे यहाँ पे फिलहाल रोकूंगा। अब दोस्तों सेटिंग की बहुत बड़ी बात है, आपको रोक नहीं कहता। जहाँ पर हमारी मैग्नेट है, जहाँ खत्म हो रही है हमारी मैग्नेट, ऊपर का जो इसका सरफेस है वहाँ पर आपको लास्ट तक लगा देनी है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स बहुत बड़ी बात होती है मैग्नेट पर, यहाँ पर हमारी जो कोयल है उसको सेट करनी। तो यहाँ पर मैंने स्पैड ले लिया है और मैं इसे लगा दूंगा। तो स्पैड को चिपकाने के लिए सबसे बेस्ट फ्रेंड सॉल्यूशन ही आता है मार्केट से, वो आप इसे लगा सकते हो, या अगर आपके पास ना हो तो आप स्टड ग्लू का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे इसे रोक देता हूँ। मैं कागज़ का बना सकता था लेकिन मज़ा नहीं आता फ्रेंड, जो मज़ा इसमें है ना वो मज़ा नहीं आता आपको बिल्कुल भी, जो कि मार्केट से बना इसी चीज़ के लिए बना है। मार्केट से स्पीकर काफ़ी कॉस्टली आते हैं। तो फ्रेंड स्पैड ये 2 रुपये का है और कौन 4 रुपये का, सिर्फ 6 रुपये में आपका बन गया। तो चलिए आगे चलते हैं। और MDF बोर्ड है 3 mm का, ये मैंने लिया है, और आप कोई भी और कार्डबोर्ड भी ले सकते हो। तो फ्रेंड्स मुझे इसे कट करना है, जितना भी बड़ा आप स्पीकर चाहो। तो पहले इसका हम मिड निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें यहाँ से रिंग कट करना है। तो आप 2 इंची, 4 इंची, 6 इंची, जितना बड़ा फ्रेंड्स आप स्पीकर चाहो उसके हिसाब से मेजरमेंट कर सकते हो और यहाँ से कट कर लीजिए। तो कार्डबोर्ड का बना सकते हैं, अपने क्रिएटिविटी है, कोई सा भी ओप मेटल आप यूज़ करते हो जो भी आपके पास अवेलेबल हो। फिलहाल आप जानते हो लॉकडाउन चल रहा है, तो हमने यहाँ रिंग टाइप बना लिया है और इसे कट करना बहुत आसान है फ्रेंड्स। मैंने हेक्सा से कट किया है ये। और यहाँ पर अब मैंने यहाँ पर 6 इंच का मैं स्पीकर का एक कोन ले रहा हूँ। आप चाहे कोई सा भी कोन ले सकते हो, उसके हिसाब से आपको कट करना है, ठीक है। तो आप देख सकते फ्रेंड्स ये 4 इंच का कोन है और दूसरा जो है 6 इंच का कोन है। तो 6 इंच का कोन फ्रेंड्स 4 रुपये का और 2 इंच का 2 रुपये का मेरे को मिला है। और इस तरह से मैं इसमें लगा दूंगा। फ्रेंड इससे पहले मैंने एक वीडियो और बनाई थी स्पीकर के ऊपर, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो जो 10 रुपये वाला मोटर होता है ना 3 वोल्ट का, उससे मैंने बनाई थी। अब दोस्तों जो शीट आप देख रहे हो प्लास्टिक की, ये जो बिजली फिटिंग वाला पाइप होता है उसका मैंने हीट करके फ्लैट करके इस तरीके से मैंने एक शीट का पीस कट कर लिया है। तो मैं इसे क्या करने वाला हूँ इसका फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर रोकने के लिए आप देख सकते हो इस तरीके से यहाँ पर मैं थोड़ा मार्किंग लगा दूंगा। और वीडियो बने मेरे दोस्त, काफ़ी आपको नॉलेज मिलती रहेगी और आपको पता लगती रहेगी। तो यहाँ पर मैं जो सोल्डिंग आयरन होता है ना उससे हीट कर रहा हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स अगर मैं गैस पे हीट करता हूँ या इससे जो लाइटर होता है ना सिगरेट वाला, उससे अगर मैं इसे हीट करता हूँ तो थोड़ा ब्लैक टाइप का हो जाएगा। तो लेकिन ये बहुत ईजिली यहाँ पर सॉफ्ट होता है बहुत आसानी से, तो हल्की हीट पे भी ये आराम से बैंड हो गया। तो यहाँ पर इस तरीके से फ्रेंड्स मैं लगाने वाला हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर 3 लगा सकते हो, 4 लगा सकते हो। फिलहाल यहाँ पर मैं 3 लगाने वाला हूँ, क्योंकि ऐसा टाइम बच जाएगा फ्रेंड्स, इतना कोई धांसू भी है नहीं कि फट के बाद निकल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इसे 3 लगा दूंगा। दोस्तों आई होप आपको वीडियो अच्छी लग रही हो। तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ बेल आइकन जो प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और आप देख सकते हो 3 मैंने लगाए, 3 इनफ है इसके लिए, और मैंने इंस्टेंट ग्लू से चिपका दिया है, बहुत अच्छे से वर्क करती है। और देखिए हमारे स्पीकर यानी कि लुक आ रहा है कि स्पीकर का, तो देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर से नीचे से साइड में से बाएं में सब तरफ देख सकते हो। और चलिए फ्रेंड आगे प्रोसेस करते हैं। जो सॉल्यूशन होती है आप इस पर लगा सकते हो लकड़ी पे यानी वुड पे और पेपर पे। फेविकोल बहुत अच्छा वर्क करता है। अगर आपके पास सॉल्यूशन ना हो तो आप फेविकोल लगा सकते हो। और इसके मैं वायर अंदर कर देता हूँ पहले कोयल जो है, और यहाँ पर मैं ईजिली लगा दूंगा। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। दोस्तों अगर समझ में नहीं आया हो स्पीकर कैसे रिपेयर करना है, तो मैंने 2-3 वीडियो पहले बना दी थी, बहुत अच्छे से। मैंने कहाँ से सामान मिलता है, कहाँ से मैं सामान खुद परचेस करके लाऊँ, कितने का लाऊँ, सब आपको मिल जाएगा उसमें वीडियो में। तो मैं आपको नीचे वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, या वीडियो के लास्ट में आई बटन में दे दूँगा आपको। तो चलिए जो अब मैं इसमें फेविकोल लगाता हूँ, मैंने आपको बताया ना जो वुड में और पेपर में फेविकोल बहुत अच्छा वर्क करता है। तो बीच में इसे फेविकोल लगा दूंगा और इसे कम से कम 2 घंटे 1 घंटे के लिए सूखने के लिए रख दूंगा। और जब ये ड्राई हो जाएगा फ्रेंड उसके बाद में इसे वर्क करूंगा। तो ठीक है सूख चुका है 1 या 2 घंटे बाद। ये कितने जल्दी हो गया 1-2 घंटे बाद है, वाह कितना फास्ट हूँ मैं। दोस्तों जब ये सूख जाए तो जो मैंने फिल्म शीट लगाई थी वो आपको निकाल लेनी है बहुत आसानी से। जब ये सूख जाए तभी निकाल लेनी है, अगर आपने पहले निकाल ली ना तो इसकी जो कोयल है वो आपके हाथ में आ जाएगी। तो देखिए अच्छी तरीके से सूख चुका है। जब ये सूख जाए फ्रेंड तभी आपको आगे से इसका प्रोसेस करना है। आपको अगर समझ आए स्पीकर बनाना तो बहुत रिपेयर करना तो बहुत ईजी है फ्रेंड्स, ईजी बहुत है, लेकिन उससे अच्छी तरह से उसकी साउंड क्वालिटी निकालनी है वो बहुत बड़ी बात है। तो आप देख सकते हैं मैंने कोन में होल कर दिए हैं पेचकस से, कोई भी आपके पास डिवाइडर नोकीली चीज़ हो उससे मैंने होल कर दिए हैं। और दोनों वायर जो मैंने निकाल रहा हूँ यहाँ कर फ्रेंड्स, जो स्पीकर के वायर होते हैं वो अलग ही होते हैं बिल्कुल, ठीक है। तो आप चाहे स्पीकर का वायर अलग से ला सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ क्योंकि फिलहाल लॉकडाउन है, आप अच्छी तरह जानते हो। तो कोई भी सामान मुझे नहीं मिला, फिलहाल मेरे पास जो सामान रुका हुआ था स्टॉक में था वही मैं भी यूज़ कर रहा हूँ।
तो देखिए मैंने एक अलग से एक और पीस ले लिया है प्लास्टिक का पीवीसी पाइप का। तो इसे मैं यहाँ यूज़ करने वाला हूँ जिससे कि मैं इसे इनपुट दे सकूँ स्पीकर को। तो यहाँ पर मैं स्टेट ग्लू से चिपका देता हूँ। आपको पास नट बोल्ट हो कोई से लगा सकते हो। और दोनों मैंने होल जिसके अंदर किए हैं पीवीसी, जो पीवीसी मैंने पीस लिया है इसके अंदर मैं फिलहाल आधा इंची का मैं नट और बोल्ट यूज़ करने वाला हूँ। तो नट बोल्ट फ्रेंड्स मैंने पहले इसको रब कर लिया था। अगर आप सोचोगे इस पर जल्दी से सोल्डरिंग हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पहले आपको उसके हेड को थोड़ा रब करना होगा, उसके बाद इसमें बहुत आसानी से सोल्डरिंग हो जाएगी। तो दोनों वायर को मैंने इस पर सोल्डरिंग कर देनी है। वैसे तो फ्रेंड्स हलवा लगता है बिल्कुल, लेकिन जब आप इसे बजाओगे ना बाद में तब आपको पता लगेगी हाँ यार समर कोई ना कोई प्रॉब्लम हो गई है। तो इसमें मैग्नेट आपको बहुत अच्छी से यूज़ करनी है, सारा मेटल यूज़ अच्छा करना है। जो नाइडी में फ्रेंड्स मैग्नेट होती है बहुत अच्छी पावरफुल मैग्नेट होती हैं। अगर आप वैसा कोई अगर मैग्नेट लेते हो बाहर से वो अच्छे से काम नहीं करती। नाइडी में जो मैग्नेट है बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है, बहुत अच्छे से साउंड करती है। तो देखिए फ्रेंड्स ये यहाँ तक कंप्लीट हो चुका। अब आते हैं इसके नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो जो कोयल है हमारा कौन अच्छी तरह से सूख चुका है। तो जो वायर फ्रेंड्स मैंने लगाए थे अब वायर पे भी मैं लगा देता हूँ फेविकोल, जिससे कि क्या होगा जब ये वाइब्रेशन करेगा बजेगा थोड़ा मूव होगा हमारे स्पीकर जो कौन है तो वो वायर यहाँ पे टूटे नहीं। तो आप देखते हैं अच्छे से लग गया है, सूख गया है। अब इसके नेक्स्ट प्रोसेस पर चलते हैं अभी फ्रेंड्स, क्योंकि इसके अंदर डस्ट ना चले जाए। अगर हम इसे ओपन छोड़ देंगे इसके अंदर डस्ट चल जाएगी, उससे क्या फ्रेंड हमारे स्पीकर को ख़राब हो जाएगा। और ये इसके ऊपर से कैप होता है, मैं इसे लगा दूँगा ऊपर से। तो कैप के लिए यहाँ पर मैं स्टेट ग्लू लगाता हूँ, या कोई भी आप फेविकोल कोई भी ग्लू लगा सकते हो जो कि इससे ना छूटे। तो इसे लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर आपके पास ये ना हो तो कोई भी आप इसे अलग से कोई पेपर लगा सकते हो जिससे कि फ्रेंड्स के अंदर कोई भी डस्ट या धूल ना जाए। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा स्पीकर लगभग कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें कुछ नहीं करना। अब मैं आपको इससे पहले टेस्ट करके दिखाऊंगा, मतलब खा के नहीं दिखाऊंगा, टेस्ट करके दिखाऊंगा। फिलहाल फ्रेंड्स मेरे पास 62 तरह से एम्पलीफायर किट है। तो दोस्तों ये ज़्यादा अच्छी क्वालिटी इसकी नहीं होती, साउंड क्वालिटी आपको पहले बता दूं कि उसके अंदर कोई ट्रेबल या बेस नहीं होता। तो पहले मैंने एक रिपेयर किया था स्पीकर बूफर के लिए, सब बूफर का स्पीकर। तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों लोगों ने काफ़ी कहा था सर इसे टेस्ट करके नहीं दिखाया आपने, तो इसलिए मुझे 62 तरह से ऐसी मेरे पास रखी थी, तो उसमें आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। और ये 12 वोल्ट से चलती है, 3 सेल बैटरी मैंने यहाँ पर सीरीज में लगा के इसमें 12 वोल्ट दे रहा हूँ मैं। तो क्योंकि अब मेरा फर्ज बनता है कि फ्रेंड जो चीज़ मैं बनाऊँ मैं आपको उसे टेस्ट करके भी दिखाऊं। फ्रेंड्स फिलहाल मेरे पास कोई बॉक्स नहीं है जो कि मैं आपको इसे बॉक्स के अंदर रख के दिखा सकूं, क्योंकि आप जानते हो बॉक्स के अंदर ही अच्छे से बेस और ट्रेवल यानी कि अच्छी क्वालिटी साउंड की निकलती है आउटपुट। तो फिलहाल तो मैं आपको ऐसे भी आपको चेक करके टेस्ट करके दिखा देता हूँ। और आपको अभी साउंड कम सुनाई दे रहे होंगे क्योंकि फ्रेंड्स अभी इसका मेरा जो माइक है काफ़ी दूर रखा है। तो मैं पहले माइक को ला के दिखा देता हूँ। तो चलिए आपको साउंड क्वालिटी अब पता लगेगी। सो फ्रेंड्स मेरे पास फिलहाल कोई बॉक्स नहीं है जो मैं आपको अच्छे से टेस्ट कराऊँ प्रॉपर। तो मैंने एक 4 इंच का पाइप का ये पीस ले लिया जो कि ओपन है दो तरफ से, तो थोड़ा बहुत फर्क आपको लगा होगा। फ्रेंड्स अगर आपको अच्छे से स्पीकर की रिपेयरिंग सीखनी है, अच्छे से रिपेयर करना सीखना है, बनाना सीखना है, तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। काफ़ी अच्छी मैंने वीडियो बनाई है, आप अच्छी A to Z सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो स्पीकर की। तो डिस्क्रिप्शन आपको मिल जाएगा। फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो अच्छी लगेगी। फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो और दोस्तों आप मेरा फेसबुक पेज भी लाइक कर सकते हो, दोनों का डिस्क्रिप्शन आपको लिंक दे दूंगा। तो आई होप फ्रेंड्स अपना प्लीज़ फीडबैक जोड़ दीजिए आपको मेरी वीडियो कैसे लगी। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक जुड़े समर एक्सपेरिमेंट से। बाय बाय।